हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, जय माता जी। कैसे आप सब लोग? मैं अच्छी हूँ। और आज गट्टू की तबीयत थोड़ी अच्छी नहीं है। सुबह के बज गए 11। मेरा घर का सब काम हो गया है और जीत भी अभी थोड़ी देर पहले ही गए स्कूल। जीत के पापा भी चले गए ऑफिस। और गट्टू की तबीयत अच्छी नहीं है क्योंकि उसको रात भर खांसी आई है, तो अभी तो उसके दोस्त के साथ खेल रही है। यहाँ पे देखिए आपको गट्टू वो रही सामने, तो अभी खेल रही है। और बादल छाए हुए हैं, बारिश आने का नाम नहीं ले रही। बस एक दिन आई और दूसरे दिन से बंद हो गई बारिश। आई तो क्या, थोड़े 4 बूंद डाल के चली गई, ऐसे ज़्यादा नहीं आई। तो बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। अभी हवा चल रही है तो अभी सुबह सुबह थोड़ा अच्छा लगता है। फिर जैसे दोपहर के बाद तो फिर बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी और उमस ज़्यादा लगती है। तो फिर कल का वीडियो आपको कैसा लगा था मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना। और अभी खाना वाना खाएंगे क्योंकि सुबह खाना बन गया है, सब्जी रोटी। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये रोटी बन गई और यहाँ माँ बेटी की सब्जी भी है। तो अभी खाना वाना खाएंगे। गट्टू को दवाई दिला दी मैंने, अभी दवाई पिलाऊंगी मैं दोपहर को। और फिर तो पूरी रात नहीं सोई है कि ना मुझे सोने दी, क्योंकि रात भर खांसती रही। और जीत के पापा तो सो गए थे, जीत भी सो गया था और मैं और गट्टू रात भर जगे ऐसे ही। कहाँ ये रही, खेल रही, दिख रही है ना। अभी कुछ नहीं होगा, जैसे ही घर में आएगी ना तो उसको खांसी शुरू हो जाएगी। तो अभी वो आएगी तो खाना खिला के फिर इसको दवाई देती हूँ। फिर आपसे बाद में मिलती हूँ मैं। शाम के बज चुके हैं 5। मैं उठ के आ गई, जीत भी आ गया। और ये गट्टू, कैसी है तबीयत अभी? अच्छी नहीं है। अच्छी नहीं है, फिर भी होमवर्क करना पड़ता है ना गट्टू, है ना? तो जस्ट खत्म ही होने आया है। तेरा खत्म होने को आ गया। ये देखो, इसको आजकल डांट ज़्यादा पड़ती है ना, इसलिए वो फटाफट करने लग गया। और जीत के पापा का फ़ोन भी आया था तो वो लेट आएंगे। तो अभी बैठे हैं माँ बेटा, चाय पानी हो गया सबका, है ना गट्टू? हाँ, इसको खांसी ज़्यादा। खाना है। क्या क्या खाना है तुझे? हाँ, खाना है ना। अभी खांसी है ना तो फिर ज़्यादा नहीं खाना है, ठीक है? हाँ। और इसको भी खाना वाना खिला दिया है। अभी होमवर्क करके जाएगा खेलने के लिए, फिर ट्यूशन जाएगा, फिर आएगा। हैं, इतने छोटे बच्चे को भी पढ़ना पढ़ना पढ़ना, और इसको मज़ा। तो शाम के 7 बज चुके हैं, बच्चे खेल के आ गए और अभी टाइम हो गया है ट्यूशन का। तो चलो मैं पकड़ती हूँ, छोड़ दे। हाँ तो फिर लाओ, चलो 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 चलो। दोनों के दोनों अभी ट्यूशन छोड़ के आती हूँ मैं इनको। दौड़ना तो पड़ेगा सब में। फुटबॉल में तो भी जाना। 1 2 3 रेडी स्टेडी गो। गट्टू जो गट्टू अर्धा दी बात को हो गई थी खांसी, तो उसकी दवाई अभी तैयार है। गट्टियो कहाँ भाग रही हो? तो गट्टू दवाई देखो, ये अच्छी बच्ची है, खा लेती है। देखो पी लेगी, अभी देखो नाक बंद करके पी लेगी फटाक से। और ये देख लो दवाई पी ली है। हमारी गट्टू इतनी अच्छी बच्ची है, चुपचाप दवाई पी लेती है ना गट्टू? कैसी लगी, इधर दिखाओ। बहुत अच्छी ना? फिर एप्पल खाएगी। फिर एप्पल खाएगी, पप्पा लाए हैं एप्पल, लाए हैं मस्त। जीत कर रहा है होमवर्क। और ये एक और बाकी है। और आपका होमवर्क? वेरी गुड, आजकल सुधर गए हो तुम भी। अरे ये तो गुजराती है। आता है।
अरे पकड़ लिया, पकड़ लिया। पति जी चलो। खत्म, वेरी गुड। अरे शाबाश, सब वेरी गुड बोलेंगे, वेरी गुड गट्टू ऐसे बोलेंगे। ओके, आप हाँ गुड नाइट कर दे फिर। कर दो गुड नाइट। चलो फिर आज का वीडियो आपको कैसा लगा? गट्टू करें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, गट्टू बोलेगी, नहीं बोलेगी? चलो फिर, बाय, गुड नाइट। बाय। गुड नाइट, गुड नाइट।